बीड शहरातील नूर एज्युकेशनल अँड वेलफेअर सोसायटी बीडद्वारे संचलित अल्हुदा उर्दू प्राथमिक व माध्यमिक शाळेत सत्याहत्तराव्या प्रजासत्ताक दिनानिमित्त ध्वजारोहण बक्षीस वितरण व विविध सांस्कृतिक कार्यक्रमांचे आयोजन मोठ्या उत्साहात करण्यात आले सकाळी ठीक आठ वाजून पाच मिनिट वाजता संस्था सचिव सन्मानिय नसीर अहमद खान यांच्या हस्ते ध्वजारोहण संपन्न झाले यावेळी प्रमुख पाहुणे म्हणून महाराष्ट्र राज्य पत्रकार संघाचे प्रदेश संपर्क प्रमुख श्री वैभवस्वामी कोशिश फाउंडेशन बीडचे चेअरमन व मॅक्सिक्यूर हॉस्पिटल बीडचे संचालक डॉक्टर फेरोज शेख तसेच डॉक्टर अब्दुल गफार आदी मान्यवर उपस्थित होते ध्वजारोहणानंतर विविध शैक्षणिक व सांस्कृतिक स्पर्धांमध्ये यश संपादन केलेल्या विद्यार्थ्यांना मान्यवरांच्या हस्ते पारितोषिके व पुरस्कार प्रदान करण्यात आले त्यानंतर अल्बुदा उर्दू हायस्कूलच्या विद्यार्थ्यांनी देशप्रेमावर आधारित गीत भारतीय संविधानाचे महत्व स्पष्ट करणारी भाषणे तसेच भारताच्या विविधतेचे दर्शन घडविणारी कला मराठी इंग्रजी हिंदी व उर्दू भाषिक सादरीकरणे करून उपस्थितांची मय जिंकली यांमध्ये सय्यद अस्कानूर मोमीन ऐमन अब्दुल जफर पठाण अरिशा बसीरत सिराज खान शेख अनम फातिमा कलीम हाशमी अफिरा रियाज इनामदार असना काझी बीबी मोहिमन मोहम्मद फसिहुद्दीन शेख आफिया नीरा कुलसुम शेख आयशा सय्यद जरीश सय्यद फातिमा राजू इनामदार Zainab आदि विद्यार्थी विद्यार्थिनींचा समावेश आहे कार्यक्रमाचे सूत्रसंचालन सहशिक्षक शेख मोइजुद्दीन यांनी केले तर आभार प्रदर्शन मुख्याध्यापक डॉ सिराज खान आरजू यांनी केले या कार्यक्रमास अलहुदा उर्दू प्राथमिक विद्यालयाचे मुख्याध्यापक मोमिन जफर प्राथमिक व माध्यमिक विभागातील सर्व शिक्षक शिक्षकेतर कर्मचारी तसेच विद्यार्थी मोठ्या संख्येने उपस्थित होते कार्यक्रम यशस्वी होण्यासाठी सर्व शिक्षक विशेष दे एक जरूर सिर में लेके अपने दिमाग में लेके उन्होंने एक अच्छी ऐसी एजुकेशन सोसाइटी की स्थापना की और एक अच्छा अल्पसंख्यक समाज के विद्यार्थी एक भारत के नागरिक अच्छे बनना इसलिए उन्होंने इस स्कूल की स्थापना करके उन्होंने उस विचार से उस सोच से जो चालू किया है आज बाईस तेईस साल से ये बहुत बढ़िया एजुकेशन ट्रस्ट के द्वारा चल रहा है स्कूल यहाँ पे आने के बाद मुझे ऐसा लगा कि मैं उर्दू स्कूल में जा रहा हूँ तो यहाँ पे उर्दू के पूरे बच्चे जो हैं वो तो उर्दू से ही उनका जो भी पढ़ाई है वो उर्दू में ही होगी लेकिन यहाँ पे अनेक महसूस हुआ और गर्व हुआ, हुआ, हुआ कि जो आप सब टीचर लोगों ने जो मेहनत यहाँ पे आप इन बच्चों के ऊपर की है मुझे फख्र है उन सब टीचरों का और आप सभी विद्यार्थियों का मुझे फख्र है कि आपने जो आप आपकी जो पढ़ाई है और आपने जो सोच से आप यहाँ पे पढ़ाई कर रहे हो उससे मैं आपका सलाम आपको करना चाहिए कि आपने मराठी की इतनी अच्छी आती है कि मना से वाटल की मराठी पर हमें समझते हैं जैसे परंतु तो मना से वाटल की माजी मराठी कुटे तरीक कमी आए ये वही सामने मराठी या सगाई दर्दनाक मराठी सुनाले जैसे हमारा किसी की तस्वीर राष्ट्रगीत प्रत्येक विद्यार्थी राष्ट्रगीत स्वतः होता है गर्दा महाराष्ट्र तो गीत प्रत्येक विद्यार्थी स्वतः होता कोणाला गीत ये नौत अशापला भाग न होता सगले इंग्लिश मधे विद्यार्थी तेरे विशेष भागे ये विद्यार्थी स्टेज करियर है एक बड़ी खुशी की बात है कि हमारे बच्चे जो तो संविधान को लेके कॉन्स्टिट्यूशन को लेके घटना को लेके बहुत ज्यादा अलर्ट है आप सब लोगों से आप सब बच्चों से ये गुजारिश करूंगा कि अपने संविधान को जो है तो दसवीं के इम्तिहान के बाद चार्टर्ड अकाउंटेंट के क्लास लिया स्टेज पर जो बैठे हुए नूर एजुकेशन सोसाइटी के साहब नसीर अहमद साहब और मराठवाड़ा महाराष्ट्र पत्रकार संघ के कोऑर्डिनेटर जनाब स्वामी साहब इस स्कूल के सीनियर के हेड उपस्थित गुरुजन वर्ग व समोर उपस्थित माझे सहकारी मित्र आणि मैत्रिणी आज मला संविधानाचे महत्व या अत्यंत विषयावर बोलण्याची मला संधी मिळाली याबद्दल मी स्वतःला खूप भाग्यशाली समजते भारताचे संविधान हा केवळ पुस्तक नाही तर तो भारताच्या आत्माच्या विचारांच्या आणि भविष्यातील दिशेचा आशा आहे नंतर भारताला एक न्यायनिश्चित व्यवस्थेची गरज होती ती गरज डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर यांनी पूर्ण केली आणि यांच्या नेतृत्वाखाली भारताचा संविधान तयार झाला भारताचा संविधान आपल्याला स्वातंत्र्य समानता आणि न्यायाचा पाया देते आणि हे आठवण करून देते की आपण सर्व नागरिकांनी आपले हक्कांचे आदर केलेले पाहिजे आता चला मित्रांनो आपण सर्व मिळून संविधानाचा आदर करूया आणि एक सशक्त न्यायपूर्ण My topic is the incredible India. India is a land where history breathes through every stroke and traditional lives in everyday life. Indian geography is diverse as its people. Inside civilization, magnificent temple, grand fort and timeless monuments like Taj Mahal stand as a symbol of India's culture and historical legacy. This deep connection between past and present make India not just a nation but a living civilization. What make India truly in incredible? Is its unity in diversity? Hundreds of languages, countless traditions, but festivals are celebrated, joyful across region, each reflecting local custom while sharing a spirit of togetherness. Indian philosophy, yoga, music and literature have influenced the world by promoting harmony, inner peace, and respect for humanity. This cultural inclusiveness is one of the India's most greatest powers. In the modern era, India stands as a nation of innovation and a separation while remaining rotate in its tradition. India has emerged as a global leader in science, technology, and space research. The energy of its youth combined with the wisdom of its heritage. This unique blend of uh, this unique blend of modern nature and insane value is, a, is truly defined the spirit of incredible India. Thank you and have a wonderful day. On 26 January 1950, India became republic by adopting its constitution. Before this, India was ruled by the British and the real power did not lie with its people. The constitution is our greatest gift. It skills us Rights, equality, freedom, and teach about responsible citizens. We honor Dr. Bhimra Ambedkar and all our leaders who work hard to give India a strong constitution. The Republic Day reminds us that the real power of the country lies with its people. The Grand Parade in New Delhi shows our strength, unity, and culture, making every Indian proud. As a student, we are the future of India. सिबल एंड ऑलवेज वर्क फॉर इंडिया मैं बहुत ही खुशी और पग्र का दिन है इसीलिए तहत मैं अपने ख्याल का इजहार करूंगी मत होश नहीं, तो नहीं बैदान है हम मत होश नहीं, नहीं, नहीं।

चाहिए मौके पर जमा हुए हैं ये दिन हमारे दिलों के लिए फकर का बास है यूना के इस दिन हमारा मुल्क बना छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को हमारा आयन नाफिस हुआ जो हमें हमारे फराइज को याद दिलाता है जब हम इस दिन की अहमियत को समझते हैं तो हमें समझ आता है की हम अपने मुल्क आज़ादी का सफर

देशाचे आपल्या देशाचे संविधान लागू झाले या दिवशी भारत प्रजासत्ताक देश बनला डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर हे आपल्या संविधानाचे शिल्पकार होते त्यांनी आपल्याला एक मजबूत आणि संविधान दिले संविधानामुळे आपल्याला अनेक आप हक्क आणि अधिकार मिळाले जसे की स्वातंत्र्याचा हक्क समानतेचा हक्क शिक्षणाचा हक्क हे सर्व हक्क आपल्यासाठी खूप खूप मौल्यवान आहे अपनी जान कहते हैं हम अपनी जान की दुश्मन को अपनी जान कहते हैं मोहब्बत की इस मिट्टी को हम हिंदुस्तान कहते हैं महात्मा गांधी अहिंसा से सत्यगुरुों के सिद्धांतों से गहराई प्रभावित होकर खान अब्दुल खान ने खान अब्दुल गफ्फार खान को जयसीमित गांधी भी कहा जाता है अहिंसा से दूर रहकर स्वतंत्र की लड़ाई लड़ी अहिंसा का संदेश फैलाना उनका सत्य असत्य योग्य था खान अब्दुल गफार खान ने उन्नीस में खुद खदम आंदोलन शुरू किया इस आंदोलन की स्वतंत्र लाल कुर्ती पहनते थे और पूरी तरह अहिंसा के लिए प्रभावित थे गांधी जी ने इस आंदोलन को अहिंसा जिन आंदोलन का जीवन उदाहरण माना